अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू उर्दू टोटके। बहुत से लोगों को सर्दियों के आगाज़ से ही खांसी, नज़ला ज़ुकाम, रेशा, बलगम और बुखार की शिकायत होना शुरू हो जाती है। लोग डॉक्टरों के चक्कर काटते रहते हैं मगर आराम नहीं आता। तो दोस्तों, आज आपको एक बहुत ही आज़मूदा देसी नुस्खा बताने जा रहा हूँ मैं, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह ना सिर्फ आपकी जान डॉक्टरों से छूट जाएगी बल्कि इन बीमारियों से भी निजात मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपने करना क्या है, 1 इंच अदरक, 3 गुठली लहसुन और 3 डलियां दारचीनी की लेनी है। 2 कप पानी लें, उसमें डाल के अच्छी तरह से इसको उबाल लें। अगर आपको शुगर नहीं है तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। पानी को इतना उबालें कि 1 कप रह जाए। अब इसे छान कर सुबह, दोपहर, शाम इसको आप पिएँ। इंशाल्लाह पुराने से पुराना नज़ला ज़ुकाम, कीड़ा गिरना, बुखार चंद ही दिनों में ख़त्म हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।